रोम रोम भाइयों। नमस्कार दोस्तों। आज हमारे पास आया है वीवो का Y19 चार्जिंग जैक चेंज होने के लिए। इसमें चार्जिंग की समस्या आ रही है। तो सबसे पहले इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करते समय फिंगरप्रिंट पर डालेंगे। नीचे से सारे स्क्रू को खोल लेंगे और जो चार्जिंग बोर्ड है उसको बाहर निकाल लेंगे। चार्जिंग के पत्ते को डिस्कनेक्ट करके चार्जिंग बोर्ड को बाहर निकाल लेंगे। एंटीना वायर पर निकालेंगे। चार्जिंग बोर्ड हमारा बाहर आ चुका है। सबसे पहले थोड़ा हीट कर लेंगे और फिर इसको जो रेड ग्लू है इस पर हटाएंगे। रेड ग्लू हमारा हट चुका है। अब इसको जैक को बाहर निकालेंगे। चार्जिंग पिन को बाहर निकालेंगे थोड़ा पेस्ट लगा के। पेस्ट लगा चुके हैं, लगा लेते हैं। अब पेस्ट लगा के अब थोड़ा हीट मारेंगे। हीट हमें 300 के आसपास रखनी है। जैक हमारा बाहर आ चुका है। थोड़ा सोल्डर कर लेते हैं अच्छे से पिनों को। अच्छे से सोल्डरिंग कर लेंगे। चार्जिंग पिन पे भी थोड़ा सोल्डरिंग कर लेंगे। जो नई चार्जिंग पिन है अब चार्जिंग पिन को बोर्ड में बैठाएंगे। थोड़ा हीट कर लेते हैं बोर्ड को। जैसे ही सोल्डरिंग चार्जिंग पिन को लगा लेते हैं। सेट करेंगे अच्छे से। चार्जिंग पिन हमारी सेट हो चुकी है। थोड़ा हीट मार के और अच्छी तरीके से सेट कर लेते हैं। चार्जिंग पिन हमारी मदरबोर्ड में लग चुकी है। बोर्ड अभी गर्म है इसलिए थोड़े पिनों को भी सोल्डरिंग कर लेते हैं। सोल्डर पिनों को अच्छे से सोल्डरिंग कर लेना है। चार्जिंग की पिनों को जिससे जैक हमारा हिलेगा नहीं और चार्जिंग प्रॉपरली वर्क करेगा। चार्जिंग पिन को चारों तरफ से अच्छे से सोल्डरिंग करेंगे जिससे जैक मजबूती से लगेगा। जल्दी से उखड़ेगा नहीं और लंबा चलेगा। इसको क्लीन कर लेते हैं अच्छे से क्लीनर की सहायता से। चार्जिंग पिन हमारी एकदम लग चुकी है। अब चार्जिंग को चेक करेंगे। पत्ते को कनेक्ट करके चार्जिंग को चेक करेंगे। चार्जिंग हमारा होने लग गया है। पिन हमारी अच्छे तरीके से लग चुकी है।
इस तरीके से आप चार्जिंग मदरबोर्ड को भी चेंज कर सकते हैं। जो नीचे वाली पीसीबी होती है इसको भी चेंज कर सकते हैं। उसको आप मार्केट से सीधा लाके मॉडल के हिसाब से आती है वो। अब सारे स्क्रू को लगा लेते हैं। सारे स्क्रू लग चुके हैं। अब पैनल को सेट कर लेते हैं। पैनल को लगा देते हैं। सिम ट्रे को लगाएंगे। चार्जिंग कनेक्ट करके देख लेते हैं। चार्ज